करी है। ये 450 के करीब सीढ़ियाँ हैं, लेकिन चढ़ने में उतरने में हमारे पाँव ने जवाब दे दिया है। लेकिन ऊपर जाने का जो नज़ारा था वो बिल्कुल हटके था। आपको दूसरी वीडियो में वो दिखा देंगे क्या ऊपर का नज़ारा था। लेकिन इंटरेस्टिंग जगह है। हमारे दोस्त जो आना चाहते हैं, हमने पूरी डिटेल दी हुई है अपनी वीडियो में, तो हमारी वीडियो देखें, इसी तरीके से रोड को समझे और यहाँ का विजिट वो कर सकते हैं। जिसको भी आना है आसान तरीका है और इलाका भी बिल्कुल बेहतरीन है। हर एक चीज़ मिल सकती है यहाँ पे, कोई टेंशन नहीं है, ईजी रास्ता है और रोड भी बिल्कुल पक्के बने हुए हैं। तो मेरा जो भी दोस्त यहाँ आना चाहता है तो बिल्कुल आए और विजिट करे।